یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام بچوں کی شام بچوں کی شام الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ بچوں اور مدنی چینل پر تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارا پروگرام بچوں کی شام ہے اور اس میں بہت سارے سیگمنٹس ہوتے ہیں اور آج ہم اپنے پروگرام میں کچھ نیو سیگمنٹس بھی لائے ہیں تو آج چلتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک بچوں کی شام جی انس بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں انس بھائی آپ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ رب العالمین علی کل حال ماشاء اللہ جی انس بھائی آپ آج آپ تلاوت کر رہے ہیں چلیں آپ تلاوت کر رہے ہیں ہم سنتے ہیں لیکن پیارے بچوں بڑے ادب و احترام سے تلاوت سننی ہے انشاء اللہ سنیں گے نا بھائی انشاء اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وآمنهم من خوف صدق الله العظيم سبحان الله ما شاء الله نس بھائی آپ نے تو بہت ہی پیاری آواز میں اور پیارے لہجے میں تلاوت کری اللہ پاک آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے آمین جی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین میں اپنے سوشل میڈیا کا لنک آپ کو دیتا چلوں کہ ہمارا یوٹیوب میں چینل ہے کڈز مدنی چینل اس کو آپ سبسکرائب کریں لائک کریں اور کمنٹس دیں اور اس میں ہمارا فیس بک میں بھی ہے ٹویٹر میں بھی ہے اور ہمارے انسٹاگرام پہ بھی تو آپ اس میں بھی لائک کریں فالو کریں اور فیڈ بیک دینا نہ بھولیں تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں ہمارے انس بھائی نے ہمیں بہت ہی پیاری تلاوت قرآن پاک سنائی اور ان کے پاس ہی بڑھتے ہیں اور اسی کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا نام ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بچوں کی شام مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں آئیں بڑھتے ہیں اپنے انس بھائی کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ آج وہ ہمیں کون سی نعت سنا رہے ہیں جی انس بھائی آج آپ نے تلاوت کری ماشاء اللہ بہت پیاری آواز میں کری اور آج آپ کون سی نعت سنا رہے ہیں ہمیں حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ اللہ
بھائی آپ نے تو بڑی پیاری نعت پڑھی ماشاءاللہ اللہ پاک کو مزید سے مزید برکت عطا فرمائے کچھ نعرے لگ جائیں نا بھائی چلیں آپ نعرے لگائیں چلیں ہم مل کے لگاتے ہیں آج سرکار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا تاتا کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا بلچا کی آمد مرحبا آقا اتار کی آمد مرحبا ماشاءاللہ بچوں میں بھی جوش نظر آ رہا ہے آقا کی آمد کا ماشاء اللہ سبحان اللہ اللہ پاک آپ کو مزید برکاتیں عطا فرمائے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ ہم تلاوت اور نعت کے بعد اپنے پروگرام میں ایک سیگمنٹ شامل کرتے ہیں جس کا نام ہے امتحان آپ کی عقل کا چونکی شام پیارے بچوں آپ لوگ تیار ہیں حسن ماشاء اللہ آپ تیار ہیں نا دیکھ لیں بھائی آپ لوگ دیکھ لیں ایسا نہ ہو کہ کوئی تیار نہ ہو اور میں سوالات پوچھ لوں چلے ان شاء اللہ تیار تو ہوں گے سب اور ماشاء اللہ آپ بھی آئے ماشاء اللہ ہمارے پروگرام میں اپنا نام بتائیں آپ کا نام کیا ہے ماشاء اللہ حسن رضا محمد حسن رضا تاری ماشاء اللہ تو آپ بھی جب سوالات کے جوابات بتائیں گے اچھا ماشاء اللہ آپ بھی آڈینس ہیں ماشاء اللہ آپ بھی سوالات کے جوابات بتائیں گے اور ہم آپ سے بھی لیں گے بچوں سے بھی لیں گے آپ بھی بچے ہیں اللہ چلیں تو چلیں پہلا سوال بتائیے کہ عشاء کی نماز میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں کون بتائے گا آپ بھی بتائیں گے چلیں آپ سے پوچھ لیتے ہیں ماشاء اللہ عشاء کی نماز میں 17 رکعت ہوتی ہیں دیکھ لیں بھائی 17 رکعتیں آپ نے بولا ہے چلے ماشاء اللہ آپ کا جواب بالکل درست ہے سبحان اللہ ہر سوال کے جواب پہ سبحان اللہ کی صدا ضرور آنی چاہیے ٹھیک ہے نا بھائی سبحان اللہ کی صدا لگانی چاہیے نا اور جو سبحان اللہ ایک مرتبہ بولے گا ماشاء اللہ یعنی اور تو جنت میں اس کا ایک درخت بھی لگ جائے گا ہمیں کتنے ڈسر درخت لگانے نا لگائیں گے نا بھائی ان شاء اللہ چلے دوسرے سوال کے پہلے اسلامی مہینے کا نام کیا ہے کون بتائے گا آپ بتائیں احمد رضا محمد آصف میرا نام ہے اچھا ماشاء اللہ اور جیلانی مسجد گارڈن سے ہیں اچھا ماشاء اللہ جی جواب محرم کے مہینے محرم محرم کہتے ہیں محرم نہیں محرم ٹھیک ہے ماشاء اللہ آپ کا جواب بالکل درست ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ یہ لے اپنی تحفہ جزاک اللہ خیر آمین ماشاء اللہ اگلا سوال اگر ہمیں ایک کیک میں نو کٹ لگائیں تو اس کیک کے کتنے حصے بنیں گے کون بتائے گا بچوں کی شان ایک کیک میں اگر نو کٹ لگائیں تو اس کیک کے کتنے حصے بنیں گے آپ بتائیے میرا نام عبدالرحمان ہے اور میرے پاپا کا نام رضوان ہے اور میں جیلانی مسجد گارڈن سے آیا ہوں اچھا ماشاء اللہ جی جواب کیا ہوتے ہیں 10 دیکھ لیں ایسا نہ ہو کہ نو
देख ले भाई। मैंने सवाल किया अगर हमारे पास एक केक है और उसमें नौ कट लगा दिए जाएं तो कितने कट कितने हिस्से बन जाएंगे उसके, और इन्होंने जवाब दिया 10 और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशा अल्लाह, अल्लाह पाक आपको मजीद बरकत अता फरमाए, आपने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया और ये ले आपके लिए माशा। आमीन माशाल्लाह। अगला सवाल, बेल पर लगने वाले किसी फल का नाम बताएं। कौन बताएगा सर? मैं आप बताएंगे कौन बताएगा? चले आप। मेरा नाम अहमद रजा है, मेरे मेरे बाबा का नाम आबिद है, मैं जीलानी मस्जिद गार्डन से तशरीफ लाया हूँ। जीलानी मस्जिद गार्डन से हैं माशाल्लाह। चलें जवाब बताएं। सेब का दरख्त। जी सेब। मैंने दरख्त नहीं पूछा, मैंने पूछा कि बेल पर, बेल देखी होगी ना आपने, बेल बेल जो होती है, बेल पर लगने वाले फिर किसी फल का नाम बताएं। नहीं यार आपको तशरीफ रखें, आप बताएंगे। चलिए माशाल्लाह आप बताएं। मेरा नाम मोहम्मद सुमैल मोहम्मद खुरम है, मैं जमशेद रोड से आया हूँ, और चेरी बॉल ओ चेरी और ब्लूबेरी। जी चेरी और ब्लूबेरी। आपने जवाब दिया चेरी और ब्लूबेरी, हमारी मजलिस फैसला करे भाई। चले आप देखते हैं आपका जवाब दुरुस्त है या नहीं, लेकिन जो आपका जवाब दुरुस्त नहीं है इसका जो सवाल समीरा, मैंने सवाल किया था बेल पर लगने वाले किसी फल का नाम या फिर किसी दो फल का नाम बताएं, तो इसमें जवाब जो लिखा हुआ है उसमें लिखा हुआ है अंगूर और तरबूज, यानी वाटरमेलन, देखा होगा ना आप लोगों ने, तरबूज आप खाते भी होंगे। चले अगला सवाल, पानी कितने सांस में पीना सुन्नत है? अरे मदीना आप लोगों ने तो बोल दिया। चले आप ये सवाल सबने सब एक साथ बता दें, पानी कितने सांस में पीना चाहिए? तो सब ने जवाब दीजिए एक बारी, तीन सांस में, माशाल्लाह जवाब दुरुस्त है। कुरान पाक के दूसरे नंबर की सूरत का नाम बताएं। कुरान पाक की दूसरे नंबर पे जो सूरत है उसका नाम बताएं। चले आप, आपका पहला जवाब गलत हो गया था, आप बताएं। सूरह आले इमरान। जी सूरह आले इमरान। नहीं आले इमरान नहीं है, सूरत आले इमरान नहीं है। पहले मैं आपको हिंदू, चलिए आप बता दें। मेरा नाम हसन रजा कदीर है और मैं जिलानी मस्जिद गार्डन से आया हूँ। जवाब बताएं। अलिफ लाम मीम। जी अलिफ लाम मीम। उसका जो सूरत का नाम है वो बताएं ना, सूरत का नाम। अरे भाई सबको ऐसा सबको पता चल गया होगा, आपने जवाब तो बता दिया है, आपने तो पूरा जवाब बता दिया है। अलिफ लाम मीम, ये सूरत का नाम था सूरतुल बकरा, तो कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत और दूसरे नंबर पर सूरत है माशाल्लाह। चले अगला सवाल, माशाल्लाह तो कितने बच्चों ने तोहफे जीते हैं? सिर्फ तीन बच्चों ने जीते हैं, वो सवाल मेरे पूरे हो गए सारे। चलिए कोई बात नहीं, इंशाल्लाह याद कर लेंगे। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने देखा हमने अपने प्रोग्राम में सेगमेंट शामिल करा, और इम्तिहान आपकी अकल का बड़ा अच्छा सेगमेंट है, आपकी ब्रेन में जितनी इन्फॉर्मेशन है हम वो देखते हैं कि आपकी ब्रेन में कितनी इन्फॉर्मेशन है, लेते हैं उसको और फिर यूज़ करते हैं। और मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आप हमें कॉल करके बता सकते हैं कि आपको हमारे सेगमेंट्स ये सेगमेंट्स कैसे लग रहे हैं। तो आएँ बढ़ते हैं इसी के साथ ही अपने अगले सेगमेंट की जानेब, जिसका नाम है आएँ अरबी सीखें। हम अपने सेगमेंट में जाने से पहले कुछ कॉल्स ले लेते हैं। मेरा नाम कुलसुम अत्तारिया है, मैं ओमान से बोल रही हूँ। सिलसिला बच्चों की शाम मुझे बहुत पसंद है, मैं हर रोज देखती हूँ। माशा अल्लाह, और हर रोज आप देखते रहिएगा। जी अगली कॉल। मेरा नाम रीना कायनात है, मैं फैसलाबाद से बात कर रही हूँ। आमीन माशाल्लाह जी। जिला भावलपुर से, क्या आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है? अल्लाह ताला आपके आपके प्रोग्राम को मजीद तरक्की दे। वो जो आपको बहुत अच्छे प्रोग्राम लगते हैं, सारे बहुत अच्छे प्रोग्राम है, मैं हमेशा देखती हूँ। जजाकल्लाह माशाल्लाह जी। अगली कॉल। मैं मोहम्मद हसन अत्तारी बहावलपुर से बोल रहा हूँ कि मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत प्यारा लगता है, और
इसमें अच्छी अच्छी बातें सीखने को मिलती हैं। जज़ाकअल्लाहु खैरा। जी बिल्कुल, इसमें प्रोग्राम में बच्चों की शाम में अच्छी बातें यानी सीखने को मिलती हैं। जी अगली कॉल। मैं रमेशा तारिया बोल रही हूँ, मुझे आपका प्रोग्राम बहुत प्यारा लगता है। अल्लाह ताला आपको मजीद बरकतें अता फरमाए। आमीन। जी हसन भाई की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आज वो हमें क्या कौन से वर्ड सिखा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों कैसे हैं आप? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्लि हाल। प्यारे बच्चों आपको मालूम है ना कि आप लोग ये सिलसिला तो रोज़ घर पे देखते होंगे, आज आप स्टूडियो में आए तो आपको मालूम है कि इस सेगमेंट में हम रोज़ाना कुछ ना कुछ नए अरबी अल्फाज सीखते हैं। तो आज जो हम अरबी अल्फाज सीखेंगे वो हैं सारे के सारे चांद से मुतालिक। चांद से मुतालिक वो इस तरह है कि चांद को क्या कहते हैं, पहली से लेकर सातवीं तारीख तक के चांद को क्या कहते हैं, चौदहवीं तारीख के चांद को क्या कहते हैं, सबके अलग अलग नाम हैं। तो चलें बढ़ते हैं अपने सेगमेंट की तरफ और देखते हैं आज के हमारे अरबी अल्फाज क्या हैं। प्यारे बच्चों ये आपको क्या नजर आ रहा है? चांद। चांद, चांद को अरबी में कमरुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कमरुन। जी ये है चांद पहली से लेकर सातवीं तारीख तक का, पहली से लेकर सातवीं तारीख तक का जो चांद होगा उसको कहते हैं हिलालुन। क्या कहते हैं? हिलालुन। और चौदहवीं तारीख के चांद को क्या कहते हैं? बदरुन। जी चौदहवीं तारीख के चांद को कहते हैं बदरुन। ये चौदहवीं तारीख का जो चांद होता है ना ये पूरा गोल होता है, यानी ये पूरा रोशन होता है और ये खूब रोशनी होती है उस रात, तो इसलिए उसको बदरुन कहते हैं, इसीलिए उसका नाम अलग से है। चौदहवीं रात के चांद को क्या कहते हैं? बदरुन। क्या कहते हैं? तो चले हम रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमें याद हो जाए। चांद को अरबी में क्या कहते हैं? पहली से लेकर सातवीं तारीख के तक के चांद को क्या कहते हैं? और चौदहवीं तारीख के चांद को? चांद को अरबी में कमरुन कहते हैं। क्या कहते हैं? चौदहवीं तारीख के चांद को बदरुन, और पहली से लेकर सातवीं तारीख तक के चांद को हिलालुन। चांद को अरबी में क्या कहते हैं? चौदहवीं तारीख के चांद को अरबी में, और पहली से लेकर सातवीं तारीख तक के चांद हिलालुन। तो आप में से किस किस को याद हो गया? माशाल्लाह भाई सबको याद हो गया। सबको याद हो गया, तो चलें पूछते हैं फिर पता चलेगा कितना याद हुआ आपको। मदनी मुन्ना आपको याद हुआ? माशाल्लाह आपको भी याद हो गए सारे अल्फाज। वाह चलें अब कौन बताएगा कि चौदहवीं तारीख के चांद को क्या कहते हैं? बदरुन। आपका नाम? अलियान। अलियान, वाह भाई आपने तो बहुत जल्दी याद कर लिया, शाबाश। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सारे सुभान अल्लाह कहें। चलें अब कौन बताएगा कि पहली से लेकर सातवीं तारीख तक के चांद को क्या कहते हैं? कौन बताएगा? मैं आपसे नहीं बताया, उनसे पूछ लें, उनसे पूछ लें। नाम बताएं पहले आप अपना। मेरा नाम मोहम्मद अली है, मैं गार्डन जिलानी मस्जिद से आया हूँ। हिलालुन। हिलालुन, वाह भाई आपने भी बहुत जल्दी याद कर लिया, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। अब कौन बताएगा कि चांद को क्या कहते हैं? सिर्फ चांद को। कमरुन। कमरुन, आपका नाम? अहमद रजा। अच्छा वाह भाई आपने भी बहुत जल्दी याद कर लिया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। तो ये अल्फाज तो प्यारे बच्चों आपको बहुत जल्दी याद हो गए, उम्मीद है कि मदनी चैनल के नाज़रीन को भी याद हो गए होंगे, और वो तो हमें कॉल करके बताते भी हैं, और आप इसे नोट डाउन भी करते जाएं ताकि ये आपको याद रहे। भाई सबसे ज्यादा रिस्पॉन्स जो आता है वो आपके सेगमेंट का आता है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह है ना बच्चे, क्या बात है भाई आपकी, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सल्लू अलैल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हमारे हसन भाई ने अपने सेगमेंट लाए जिसका नाम था आए अरबी सीखे, और इसी के साथ ही हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है दिलचस्प कहानी। बच्चों की शाम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं हारून भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। हारून भाई आज आप हमें कौन सी कहानी सुनाने वाले हैं? मैं आज आपको एक अकलमंद किसान के बारे में कहानी सुनाऊंगा। अकलमंद किसान? जी चले आप सुनाए, हम सुनते हैं, लेकिन पहले बच्चों गौर से सुनने और देखते भी हैं कि इससे हमें सबक क्या मिलता है। जी तो प्यारे बच्चों ये कहानी एक ऐसे किसान की है जिसका नाम अहमद था, और उसके तीन बेटे थे। वो लोग अपने घर में खुशी से रहते थे,
लेकिन अहमद को एक बात की बहुत परेशानी थी कि उसके तीनों बेटे बहुत ही काम चोर थे। एक दिन उसने बहुत सोचा और उसके जहन में एक तरकीब आई। उसने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलाया और कहा, मेरे प्यारे बेटो, मेरी ज़मीन में एक खजाना मौजूद है, मेरे को इसको निकालना है, लेकिन मैं अकेला इसको नहीं निकाल सकता, तो तुम लोग क्या मेरी मदद करोगे? तो तीनों बेटों ने हामी भर ली और उन्होंने ज़मीन खोद दी, लेकिन उनको खजाना ना मिला। देखा प्यारे बच्चों, उनको खजाना नहीं मिल सका। फिर उन्होंने पता क्या करा, उन्होंने ये करा कि उनके अब्बू के पास वो लोग गए और उन्होंने शिकायत करी, अब्बू आपने तो हमें कहा था कि यहाँ पर ख़जाना मिलेगा, लेकिन हमें तो ख़जाना ही नहीं मिला। तो उनके अब्बू ने पता ही क्या कहा, उनके अब्बू ने ये कहा, मेरे प्यारे बेटो, मैंने तुमसे झूठ नहीं कहा, क्योंकि झूठ कहना तो बहुत बुरी और गंदी आदत है, मैंने तुमसे सच कहा है, तुम बहुत जल्दी कर रहे हो, अब तुम ये बीज लो और ज़मीन में जाके बो दो और उसके बाद वज़ू करो और नमाज पढ़ो और फिर अल्लाह ताला से दुआ करो कि बहुत तेज़ बारिश हो जाए। फिर तीनों बेटों ने पहले वज़ू करा, फिर नमाज पढ़ी और फिर अल्लाह ताला से दुआ करी और अल्लाह ताला ने उन तीनों की दुआ कबूल करी। प्यारे बच्चों, आपको कहानी समझ आ रही है? जी। ज़ोर से बोलें। जी माशाल्लाह। तो उन तीनों बेटों ने यही करा और उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी और अल्लाह ताला ने उन लोगों की दुआ कबूल करी और बहुत तेज़ बारिश हो गई और फिर कुछ दिनों बाद फसल उग गई। तो उनके अब्बू ने कहा, देखा प्यारे बच्चों कि मैंने जो कहा था तुम्हें उसका खजाना मिल गया और ये है तुम्हारा खजाना, इस फसल को हम खजाना कहेंगे। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे खानों में पाकीज़ा खाना वो है जो तुम्हारी मेहनत की कमाई का हो। माशाल्लाह, बड़ी ये प्यारी एक सबक आमोज एक कहानी है और बहुत ही अच्छे। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों, आए अपने सेगमेंट अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल शामिल कर लेते हैं। जी, मेरा नाम भातिया बतूल है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत अच्छा है। हम सारे काम छोड़कर सारे घर वाले, मेरी दादू दादू, मेरी अम्मी जान और छोटा भाई आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत शौक से देखते हैं। अल्लाह ताला आपको जजा दे। आमीन आमीन। माशाल्लाह, आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, पूरे घर वालों को समेट के देख रही हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप देखते रहिएगा हमारा प्रोग्राम, इसमें हमारे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट्स हैं। जी अगली कॉल। मेरा आपसे ये सवाल है कि बच्चों का मदनी चैनल अलग से कब आ रहा है? आप दुआ करें, बस इंशाल्लाह जल्द जल्द ही आ रहा है। मेरा नाम ईमन तारिया है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। मैं दारुल मदीना में पढ़ती हूँ। आज मैं नारे लगाऊंगी, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, सारे यारने नबी जन्नती जन्नती, फातिमा और अली जन्नती जन्नती, उस्माने गनी जन्नती जन्नती, हसन भी हुसैन भी हसन और हुसैन भी जन्नती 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 जन्नती। माशाल्लाह। मेरा नाम हजरत आलिया है, मैं टेक्सा से अर्ज कर रही हूँ। मेरे छोटे भाई का नाम मोहम्मद रजब रजा तारी है। मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरे छोटे भाई का नाम देखकर मदनी चैनल देखने की दावत दे दीजिए। जजाकल्लाह खैरा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह, आपके छोटे भाई का नाम रजब भाई है। माशाल्लाह रजब भाई, आप हमारे प्रोग्राम में आ सकते हैं। माशाल्लाह, तो आप हमें टीवी मदनी चैनल पे अपने टीवी पे भी दे सकते हैं एलईडी पर। तो माशाल्लाह, आप देखें इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स शामिल अपने ब्रेन में बिठा लें और फिर आपको उससे बहुत इन्फॉर्मेशन हासिल होगी। जी अगली कॉल। मेरा नाम गुलाम यदीन जतारी है, मुझे आपका बच्चों का शान बहुत पसंद है। जी माशाल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद उमर रजा तारी है, आपका मुझे आर्ट एंड क्राफ्ट पीरियड बहुत अच्छा लगता है।
माशाल्लाह जी, हमारा आर्ट एंड क्राफ्ट आज नहीं है, इंशाल्लाह जवाजर मुमकिन हो सका तो हम कल शामिल करेंगे इंशाल्लाह जवाजर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी। मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपने देखा हम अपने प्रोग्राम में कुछ ना कुछ कॉल शामिल करते जाएंगे। अभी हमारा एक सेगमेंट हुआ, फिर हम 5 कॉल शामिल करेंगे, फिर हमारा सेगमेंट हुआ, फिर हम 5 कॉल शामिल करेंगे। तो और इसी के साथ ही हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है बच्चों का खबरनामा। बच्चों की शाम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, जब भी कोई सलाम करे तो हमें उसका सलाम का जवाब देना चाहिए। जी माशाल्लाह। जी मुबीन भाई, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह कुल्ला, आप कैसे हैं? ठीक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, माशाल्लाह। जी ज़करिया भाई, आज आप हमारे लिए सेगमेंट बच्चों का खबरनामा ला रहे हैं, माशाल्लाह। चले आप बताएं, यानी कोई दिलचस्प खबर होगी? आज जो खबर है वो है कि बाप बेटे ने 3D प्रिंटर के जरिए एक लग्जरी सुपर कार बनाई है। चले आप बताएं, हम सुनते हैं। अमेरिका में बाप बेटे ने 3D प्रिंटर के जरिए एक लग्जरी सुपर कार बनाई है। अमेरिका के एक शहरी और उनके 11 साल बेटे 1 साल से सुपर कार के मॉडल पर काम कर रहे हैं जो कि अब मुकम्मल होने वाली है। एक दिन बेटे ने अपने अब्बू से पूछा कि अब्बू, क्या हम 3D प्रिंटर के जरिए सुपर कार नहीं बना सकते? जिस पर उसके अब्बू ने अपने बेटे की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इस सुपर कार को बनाना शुरू कर दिया। और बाप बेटे अपनी तैयार करदा गाड़ी पर एक टेस्ट ड्राइव पर भी गए। तो प्यारे बच्चों, है ना ये जबरदस्त न्यूज? जी मुबीन भाई, है ना जबरदस्त न्यूज? बिल्कुल है। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने आपको बहुत ही क्रिएटिव बनाया है और आप अपनी इस क्रिएटिविटी की वजह से बहुत बड़े बड़े काम कर सकते हैं। तो जी मुबीन भाई, कैसी लगी आपको आज की हमारी न्यूज? जी माशाल्लाह, बड़ी प्यारी आपकी न्यूज है। वाह क्या बात है आपकी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जजाकल्लाह माशाल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, मैंने आपको जैसे कि बताया था कि हम अपने सेगमेंट में कुछ कॉल शामिल करेंगे, तो अभी हम कॉल शामिल कर रहे हैं। जी अपने सिलसिले में क्रिस फातिमा और गुलाम रसूल को भी लेके। जी जी, हमने इनको दावत दी है इंशाल्लाह, हम बिल्कुल बुलाएंगे इनको, आपकी फरमाइश पे अमल बिल्कुल कर लिया गया। मेरा नाम हसन रजा है, मैं कोट गुलाम मोहम्मद से अर्ज कर रहा हूँ। चांद गुआबी में कमर उन कहते हैं और 1 से लेकर 7 तारीख से चांद को हिलाल उन कहते हैं और 14वीं के चांद को। माशाल्लाह हसन भाई, मैंने आपको कहा था ना कि आपके लिए कॉल आती है और अभी आ भी गई, उन्होंने पढ़ के भी सुना दी, याद भी कर ली होंगी। चले माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अगली कॉल। इमतिहान से बात कर रहा हूँ मैं, आपका सिलसिला बच्चों की शान देखता हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तज़किरत उल अंबिया। बच्चों की शान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुबीन भाई, भाई आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुबीन भाई आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अला कुल्ली हाल माशाल्लाह। जी जिया भाई, आज आप हमें कौन से नबी अलैहिस्सलाम के बारे में बताने जा रहे हैं? जी इंशाल्लाह मुबीन भाई, आज के प्रोग्राम में हम इंशाल्लाह हजरत हूद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के बारे में चंद बातें जानेंगे। माशाल्लाह, चलिए आप हमें बताना शुरू करें। जी मैं बताता हूँ कि प्यारे बच्चों, कुरान पाक में जहाँ पर अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ, वहाँ पर अल्लाह ताला के प्यारे नबी हजरत हूद अलैहिस्सलाम का भी जिक्र हुआ। और जहाँ पहले की कौमों में, पहले की जो कौमें थीं उनमें एक कौम कौम आद भी थी, और कौम आद की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इसलिए भेजा ताकि आप अलैहिस्सलाम उनको हिदायत की तरफ बुलाएं और सीधी राह दिखाएं। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के बारे में नई बातें क्या हैं और मज़ीद मालूमात क्या हैं, आइए जानते हैं। प्यारे बच्चों, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का नाम आबिर या आबर है। हूद जो है ये आप अलैहिस्सलाम का लकब था। इसी तरह हज़रत हूद अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 800 साल के बाद तशरीफ़ लाए और आपकी उम्र मशहूर कौल के मुताबिक 464 साल थी। इसी तरह हज़रत हूद अलैहिस्सलाम तिजारत किया करते थे, तिजारत यानी बिजनेस किया करते थे। और इसी के साथ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कबीले आद से थे
اور حضرت عود علیہ السلام کی قوم نے جب ان کی نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے ان سے بارش کو روک دیا اور اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم 3 سال تک بارش سے محروم رہی اور اسی کے ساتھ حضرت عود علیہ السلام پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے ان پر آندھی کا عذاب آیا اور کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو مدنی چینل کے ناظرین میں پہلے بچے ہی نوٹ کر رہے تو آپ کچھ پوائنٹس دوبارہ یہاں سے نا آپ کی قوم 3 سال تک آپ کی قوم 3 سال تک بارش سے محروم رہی اسی کے ساتھ حضرت عود علیہ السلام پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے آپ کی قوم پر آندھی کا عذاب آیا اور آپ پر کچھ لوگ ایمان لائے بھی تھے ان مومنوں کے ساتھ آپ مکہ مکرمہ تشریف لے گئے اور آپ پھر اپنی زندگی کے آخر تک وہیں عبادت کرتے رہے جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں یہ تھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام یعنی حضرت عود علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی قوم کے بارے میں چند معلومات انشاءاللہ عزوجل اگلے پروگرام میں ہم اور کسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ لے کر پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ جی مبین بھائی ماشاءاللہ تشریف رکھیں آپ آپ نے بہت ہی پیارا سیگمنٹ لائے تھے تذکرۃ الانبیاء اور آج آپ نے حضرت عود علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بتایا ماشاء اللہ اللہ پاک آپ کو بھائی مزید برکت عطا فرمائے آمین تو اپنے پروگرام میں کچھ کال شامل کر لیتے ہیں جی میرا نام محمد ارام ہے میں راولپنڈی سے بات کر رہا ہوں مجھے آپ کا شو بہت پسند ہے سارے سیگمنٹس مجھے بہت اچھے لگتے ہیں مجھے آپ لوگوں کی کہانیاں بہت پسند ہیں اور عربی کے الفاظ بھی آپ بہت اچھے سکھاتے ہیں اچھا ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ آپ کا جزاک اللہ خیرہ جی اگلی کال میرا نام محمد حسن ہے میں آپ کا پروگرام دیکھتا ہوں مجھے آپ کا پروگرام پسند ہے میں اچھی اچھی باتیں بتاتے ہیں جی بالکل ہم اچھی اچھی باتیں بتاتے ہیں بہت بہت شکریہ آپ کا مدنی چینل کے ناظرین میں پیارے پیارے بچوں ہمارے سوشل میڈیا کا لنک میں آپ کو دوبارہ سے بتاتے چلوں کہ ہمارے یوٹیوب پہ فیس بک پہ ٹویٹر پہ اور انسٹاگرام پہ ہمارا ایک ہی لنک ہے جس کا نام ہے کڈز مدنی چینل کڈز مدنی چینل ہمارا لنک ہے اس کو آپ لائک کریں سبسکرائب کریں فالو کریں کمنٹ بھی دیں اور فیڈ بیک بھی دیں جی اب ایک اور شامل کر لیتے ہیں پھر اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں جی میرا نام محمد الجعفر تاری ہے میں دار المدینہ میں پڑھتا ہوں مجھے آپ کا سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے اللہ آپ کو لمبی عمر عطا فرمائے آمین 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 آسم آمین جی اگلی کال میں عشرہ فاطمہ تاریہ کراچی سے عرض کر رہی ہوں مبین بھائی ہمیں آپ کا سلسلہ بہت اچھا لگتا ہے آج میں آپ کو عربی کے الفاظ سناؤں گی چاند کو قمرن کہتے ہیں چودھویں کے چاند کو بدرن کہتے ہیں اور پہلی سے ساتویں تاریخ کے چاند کو ہلالن کہتے ہیں جی ماشاء اللہ سبحان اللہ بھائی اب بچوں کے رسپانس آ رہے ہیں یعنی یاد کر رہے ہیں بچوں اور آپ لوگوں نے یہ یاد ضرور کرنے اور ہمارا کل بھی پروگرام ہے تو آپ کل بھی ہم انشاءاللہ عزوجل اپنے پروگرام میں نیو اپنے جو ہمارے ورڈز ہیں عربی کے ہم انشاءاللہ عزوجل لے کر حاضر ہوں گے جی اگلی کال میں نکاسل سے بول رہا ہوں میرا نام نیہان ہے مجھے آپ کا شو بہت اچھا لگتا ہے اس کو بند مت کیجیے گا اس کو آپ 2 ٹائم دکھائے کریں پلیز مجھے یہ شو بہت اچھا لگتا ہے انشاءاللہ آپ دعا کریں ہم کریں گے انشاءاللہ شاء اللہ جی اگلی کال محمد قربان اتاری ہے میں نورے والے ریم رخان سے عرض کر رہا ہوں بچوں کی شان بہت پیاری چل رہی ہے اس لیے ہمارے علم میں بہت سارا اضافہ ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ نظر بس سے مدنی چینل کو نظر بس سے بچائے آمین آمین ماشاء اللہ مدنی چینل کے ناظرین پیارے پیارے بچوں وقت کی کمی ہونے سے ہم آپ کی کالز کو شامل نہ کر پائے لیکن انشاءاللہ عزوجل ہم اگلے پروگرام میں آپ کی کالز انشاءاللہ عزوجل شامل کریں گے اور میں آپ کو اپنا سوشل میڈیا کا لنک دے کے پھر اپنے پروگرام کا اختتام کرتا ہوں ہمارا سوشل میڈیا کا لنک ہے یوٹیوب پر فیس بک پر ٹویٹر پر اور انسٹاگرام پر ایک ہی ہمارا لنک ہے پیج ہے جس کا نام ہے کڈز مدنی چینل اس کو آپ لائک کریں فالو کریں سبسکرائب کریں اور کمنٹس بھی دیں اور مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پہ پہنچا انشاءاللہ عزوجل آپ سے ملاقات ہوگی کل نیو سیگمنٹس کے ساتھ نیو سیگمنٹس ایڈ کریں گے ہم مدنی چینل دیکھتے رہیے اور مدنی چینل دیکھنے کی دعوت عام بھی کرتے رہیے صلی اللہ علی حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام کی شام بچوں کی شام